सुबह होने के बाद मैं ब्रश करने लगता हूँ। ब्रश करने के बाद मैं पैसा लेकर चला जाता हूँ कपड़ा लाने। कपड़ा लाकर आ जाता हूँ खेत। खेत आकर मैं देखता हूँ कि आधा धान बचा रहता है और बारिश होने के कारण मैं धान का व्लॉग अपलोड नहीं कर पा रहा था। और 1 घंटा काम करने के बाद मैं चल देता हूँ घर। फिर घर पहुँचकर चल देते हैं कुछ सामान लाने और रास्ते में दिखते हैं ये लोग। फिर हम लोग जली पुल पर पहुंचकर सामान ले लेते हैं। सामान लेकर चल देते हैं घर और कमेंट में बताइए कि हम लोगों ने क्या लिया। और घर पहुंचकर मेरा भाई बाइक को अंदर रख देता है।